अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू MCPS ऑनलाइन क्लासेस। बच्चों, हम साउंड्स ऑफ वोवेल यू पढ़ रहे थे, तो इसको हम एक बार रिपीट करते हैं। स्पेलिंग को GUN गन, JUG जग, HUT हट, CU पिकअप। इसी को हम कंटिन्यू करेंगे। सबसे पहले TUB टब, टब मीन्स टब। इसके बाद BUS बस, बस मीन्स बस। Then SUN sun, sun means सूरज। लास्ट में MUD मड, मड मीन्स मिट्टी। अब इसको हम नोटबुक में लिखेंगे। सबसे पहले टब की स्पेलिंग TUB, टब, स्मॉल लेटर। इसके साथ इसको कंटिन्यू करेंगे एंड टब, टब के बाद लिखेंगे बस की स्पेलिंग स्मॉल लेटर B, देन U, इसके बाद S, बस। बस की स्पेलिंग भी इसी तरह लाइन वाइज कंटिन्यू करेंगे एंड देन इसके बाद हम लोग लिखेंगे स्पेलिंग सन की। सबसे पहले लिखेंगे स्मॉल लेटर S, देन U एंड सन। सन की स्पेलिंग इसी तरह तीनों पास पास वर्ड लिख के कंटिन्यू करेंगे। लास्ट में सबसे स्पेलिंग आएगी मड की। सबसे पहले स्मॉल लेटर M, U एंड D, मड। चारों स्पेलिंग आप लोगों को लाइन वाइज लिखनी है घर पर और अच्छे से याद करनी है। ओके, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।